हेलो मिस्टर इम्मानू, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपको दिल से याद किया है इमानू जी। मिस्टर इमानू, प्लीज पिक अप द कॉल। इमानू आप कहाँ पर है? अभी तक अपना फोन नहीं उठाया है। कृपया करके अपना फोन जल्द से जल्द रिसीव करें, वरना आपका कॉल कट जाएगा। हेलो मिस्टर इम्मानू, प्लीज पिक अप द कॉल।